बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आज 3 दिन हिट वेव अलर्ट आकाश निया वर्षा आसंता 17 तारिख पुणी वर्षा संभावना वर्षा सह बहिब पवन कुआपथर माड़ को वज्रपातर आशंका घर बाहर मना जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मन को वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु तेबे ताथुरु मिलिबो सामान्य त्राही आसंता 17 तारिख वर्षा संभावना नहीं पानीपाग विभाग आकलन करिछि तेबे 16 तारिख जाए सारा राज्य में ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिबो आज 4 जिला को हिट वेव अलर्ट जारी कर जाइछे सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज और बालेश्वर जिले में ग्रीष्म लहरी स्थिति सृष्टि हेबो एहाकु दृष्टि रखी एही 4 जिला पई हिट वेव जनित येलो अलर्ट जारी करिछि पानीपाग विभाग तेबे आसंता 3 दिन मध्यरे राज्य में आहुरी 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि हेबो किछि स्थान रे तापमात्रा स्वाभाविक तुलन में 3 ରୁ 5 डिग्री पर्यंत अधिक रहिबो तेबे एही स्थिति आसंता 4 दिन पर्यंत लागि रहिबो या परे अर्थात 17 तारिख वर्षा संभावना नहीं भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग केन्द्र ट्वीट करिछि विशेषकर उत्तर उपकूल सह राज्यर अनेक जिले में होई पारे प्रबल वर्षा खोर्धा नयगढ़ कंधमाल अनुगुल ढेंकानाल मयूरभंज केन्दुझर आदि जिले में वर्षा संभावना थिबा पानीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि सेपटे राजधानी भुवनेश्वर समेत राज्यर विभिन्न स्थान में पारद डेइछि 40 डिग्री सेल्सियस गतकाली दिन 2:30 सुधा सबुठु उत्तप्त सहर पलटिथिला झारसुगुड़ा सेठारे दिनर तापमात्रा 42.4 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड होइछे संबलपुर रे 41.8 हीराकुद रे 40.4 डिग्री सेल्सियस रही पारद चांदबाली तापमात्रा 39.6 डिग्री थिबा बेले भुवनेश्वर रे 39.4 डिग्री रेकर्ड होइछे सेहीपरि केन्दुझर तापमात्रा 38 डिग्री बालेश्वर 37.2 डिग्री पुरी और गोपालपुर रे 35.2 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रेकर्ड होइछे दिन बढ़िबा सह तापमात्रा भी बढ़ुछे तेबे पानीपागर सततम सूचना अनुसार आज आसंता 3 दिन पर्यंत हिट वेव आकाश हेबो निया वर्षा घर बाहर मना सतर्क सूचना 42 ରୁ 43 डिग्री टपी पारे तापमात्रा।